हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल ट्राइड एंड टेस्टेड इजी लाइफ हैक्स। आज आप लोगों के साथ मैं एक ऐसी बात शेयर करने जा रही हूँ, उपाय शेयर करने जा रही हूँ जिसके थ्रू आप अपनी सर्दियाँ चैन से जी सकते हैं। लेडीज़, खासकर लेडीज़ लोगों के लिए, उनको बहुत प्रॉब्लम होती है घर पे। जब किसी को खांसी हो जाती है, जुकाम हो जाती है, तो वो लोगों को ज़्यादा परेशानी होती है। तो उनके लिए एक उपाय लेके आई हूँ कि उनको किस तरह से अपने बच्चों को, अपने घर में जो भी जितने भी मेंबर हो, किस तरह से उनको खांसी होने से बचाना है, वो लेके आई हूँ। तो इसके लिए क्या करना चाहिए आपको? उपाय छोटा सा ही, घर में सभी घरों में होता होगा यूज़, या नहीं हो रहा होगा तो मैं बता रही हूँ। ये कोई नया उपाय नहीं है, लेकिन सब खेल है टाइमिंग का। किस टाइम पे आप उस उपाय को कर रहे हो जिससे कि आपका जख्म जो है, खांसी जो है स्टार्ट हुई है, वो विकराल रूप नहीं ले ले। तो उसका खेल जो है टाइमिंग का है, कब स्टार्ट करते हैं। तो स्टार्ट करने का तरीका ये है कि जब भी आपको लगे, घर में लेडीज़ होती हैं, लेडीज़ अलर्ट होती हैं, चाहे वो बच्चे के लिए हो या पति के लिए हो या कोई भी मेंबर हो, उनको पता लग जाता है कि खांसी स्टार्ट हो गई है या खांसी का ठसका लगा है। तो पहला ठसका जब लगे खांसी आपको लगे कि हाँ भाई, एक आज बच्चे ने खांसा है, तो उसी समय तुरंत वो उपाय कर ले लोगे तो आपकी वो खांसी वहीं की वहीं बंद हो जाएगी। ये मैं पर्सनल एक्सपीरियंस से कह रही हूँ। 4 दिन पहले मैंने ये उपाय अपने बेटे के ऊपर आजमाया हुआ है, इसलिए मैं आप लोगों के साथ शेयर करने के लिए मैंने सोचा कि शेयर करूं, क्योंकि आने वाली है सर्दियाँ। तो इसके लिए तो वहीं की वहीं आप अगर दवा दे दोगे तो उससे हुआ वहीं की वहीं रुक जाएगी, आगे जाके खांसी नहीं बढ़ेगी। तो क्या करना है इसके लिए? सिंपल, आपको क्या करना है, आधा कप पानी लेना है। आधा कप पानी लेने के बाद उसमें 2 चुटकी इसकी हल्दी की लेनी है, 2 चुटकी इस तरह से, या फिर आधी चम्मच जो होती है छोटी वाली चम्मच, उसको आधी लीजिए। और उतनी ही मात्रा में काला नमक लेकर उस आधे कप पानी को उबाल लीजिए। अच्छी तरह से उबल जाने के बाद उसको अच्छी तरह उबल जाने के बाद उसको ठंडा कीजिए। ठंडा होने के बाद बच्चे को तुरंत दीजिए। जैसे खांसी उठी है वैसे ही तुरंत दीजिए उसको। छोटे बच्चे हैं तो 1 चम्मच, और बड़े बच्चे हैं तो 2-3 चम्मच दे सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और हमारे जैसे बच्चे लोग हैं तो उनको आप आधा कप भी जैसे चाय की तरह सिप करते हैं वैसे पीजिए। अगर छोटे बच्चे हैं तो उनको थोड़ा गुनगुना ही देना है, ठंडा करके मत दीजिए, गुनगुना असर ज़्यादा करेगा। और बच्चे को फिर सुला दीजिए, उड़ा के ढककर सुला दीजिए। मैं 100% दावे के साथ कह सकती हूँ कि उससे रिलीफ मिलेगा और खांसी आगे नहीं बढ़ेगी। पर पहली खांसी के साथ ही, आप ये नहीं है कि खांसी बढ़ जाए 7-8 दिन बाद दोगे तो फिर इतना असर नहीं करेगी। ये बाद में भी असर करती है। अगर खांसी हो गई है, 1 दिन निकल गया, तो भी आप इसको 3-4 बार दे सकते हैं। पूरे दिन में 4 बार दे सकते हो आप, थोड़ी थोड़ी चम्मच गर्म कर करके। पर हर बार नया बनाए, ऐसे नहीं कि पुराना बना हुआ उसको फिर दोबारा से तो बनाकर दे सकते हैं। इससे आपकी खांसी वहीं की वहीं रुक जाएगी। और ये छोटा सा उपाय है, हर घर में होता होगा। और नहीं भी होता है तो मैं ये कह रही हूँ कि अगर आप करोगे वहीं की वहीं रोक लग जाएगी, और आपकी जो मुसीबत है जिससे कि आपका दिन का चैन, रात की नींद उड़ जाती है, वो नहीं उड़ेगी। क्योंकि खांसते खांसते बच्चे परेशान, साथ में लेडीज़ लोग भी परेशान होती है। कितनी खांसी घर में किसी को भी हो, बहुत प्रॉब्लम होती है। तो इसलिए मैं आप लोगों के साथ ये कह रही हूँ कि ज़रूर बना के देखिए। और उपाय 100% कारगर है, क्योंकि मैंने अपने घर पे यूज़ किया है। पर्सनल मैं यूज़ के साथ में एक्सपीरियंस लेने के बाद जो मैं शेयर करती हूँ उन्हीं वीडियोज़ को, तो मैंने घर पे एक्सपीरियंस करके किया है। लेकिन टाइमिंग यही है कि जब आपके बच्चे को पहला ठसका लगे तभी उस दवाई को दे दोगे तो आगे खांसी नहीं बढ़ेगी। एंटीबायोटिक से बचेगा बच्चा। एंटीबायोटिक शरीर के लिए कोई अच्छी तो चीज़ है नहीं, तो उसे एंटीबायोटिक से बचेगा, बच्चा भी परेशान नहीं होगा और बहुत सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग।